द कोर कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रायल एंड एरर थ्योरीज प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। यानी कि जितनी कि हम प्रैक्टिस करेंगे उतनी एक लर्निंग भी आ जाती है और जो एरर्स होते हैं वो भी रिड्यूस हो जाता है। नाउ इन हिज फेमस एक्सपेरिमेंट, दैट एक्सपेरिमेंट इज नोन एज पजल बॉक्स एक्सपेरिमेंट। डियर स्टूडेंट्स, पजल बॉक्स एक्सपेरिमेंट में उसने एक हंग्री कैट को लिया एंड पुट द हंग्री कैट इनसाइड द केज, और केज के बाहर पीस ऑफ मीट इन द फॉर्म ऑफ फिश रखा। कैट वॉज वेरी मच हंग्री और ड्यू टू द हंगर द ड्राइव हैज एरोज्ड इन द कैट। अब इस ड्राइव को रिड्यूस करने के लिए केज से बाहर निकलना है, बट इट वॉज डिफिकल्ट फॉर द कैट टू ओपन द केज। और ड्राइव की शिद्दत की वजह से द कैट वॉज कंटिन्यूअसली डूइंग द रैंडम मूवमेंट्स इनसाइड द केज। कभी कभार वो पॉज राइट साइड देती थी, कभी कभार पॉज लेफ्ट साइड देती थी, कभी कभार बिल्ली जो है वो पॉज को यानी कि टू एंड फ्रो पोजीशन में मारती थी, और कभी कभार वो आयरन के रॉड्स के बीच में से पॉज को घुसाती थी। बट स्टिल इट सीम्स टू द कैट डिफिकल्ट टू कम आउट फ्रॉम द कैज। बाई चांस राइट डायरेक्शन पे कैट का पा लग गया और जो कैज है उसका डोर ओपन हो गया। कैट केम एंड गॉट द रिवॉर्ड इन द फॉर्म ऑफ फिश एंड फाइनली सेटिस्फाइड द हंगर। डियर स्टूडेंट्स, सेकंड अटेम्प्ट में ईएल थॉर्नडाइक ने फिर इस बिल्ली को भूखा रखा और इसी केज के अंदर बंद किया। नाउ एक एक्सपीरियंस बिल्ली ने हासिल की थी। आई मीन टू से यू, कैट में एक लर्निंग हो चुकी थी। मूवमेंट करने से ये दरवाजा जो है इस केज का ये खुलता है। द एक्सपीरियंस वॉज रिसीव्ड और गॉट बाय द कैट। तो केज के बाहर जब उसने फिर पीस ऑफ मीट इन द फॉर्म ऑफ फिश देखा, वंस अगेन द कैट स्टार्टेड रैंडम मूवमेंट्स, और इतने जोर से वो रैंडम मूवमेंट्स करती थी, कभी कभार वो दांतों से भी केज के आयरन रॉड्स को भी काटने की कोशिश करती थी। एंड बाई चांस सही डायरेक्शन में लैच पे पाँव पड़ गया बिल्ली का और जो डोर है वो ओपन हो गया। कैट वंस अगेन केम एंड गॉट द रिवॉर्ड इन द फॉर्म ऑफ फिश। इट मीन्स इन सेकंड टाइम्स कैट बिकेम सक्सेसफुल to got the reward and finally reduced the hunger drive. Dear students, here that we have to focus on one moot issue. पहले बार बिल्ली को दरवाजा खोलने में ज्यादा समय लग गया, लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में उसे इससे कम समय लग गया। थर्ड अटेम्प्ट में फिर से ये इस बिल्ली को कैज में रखता है ईएल थॉर्नडाइक और भूखा रखता है। नाउ बिल्ली ने ये चीज रियलाइज किया है कि ये कैज का जो डोर है ये ओपन होता है। द कैट वॉज कॉन्फिडेंट, तो वंस अगेन जोर से उसने रैंडम मूवमेंट्स किए और कम समय में कैट बिकेम सक्सेसफुल टू ओपन द केज। तो फाइनली कैट वंस अगेन रिड्यूस्ड द हंगर ड्राइव। आहिस्ता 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 कैट लर्नड कंप्लीटली हाउ टू ओपन द डोर ऑफ केज एंड रिड्यूस द हंगर ड्राइव। एक वक्त ऐसा आ गया जब भूखी बिल्ली को केज के अंदर रखते थे तो वो नैनो सेकंड्स में उस दरवाजे को खोलती थी, बिकॉज कैट कंप्लीटली लर्नड हाउ टू ओपन द केज, आई मीन टू से यू डोर ऑफ द केज विदाउट डूइंग एनी एरर। दैट इज वाई द थ्योरी इज नोन एज ट्रायल एंड एरर थ्योरी। प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। जितनी कि हम प्रैक्टिस करेंगे उतने फिर हमसे एरर्स कम हो जाते हैं। जैसे कि डियर स्टूडेंट्स, हम सब जानते हैं जब एक बच्चा साइकिल सीखना चलाना चाहता है तो पहले फ्रीक्वेंट फॉल्स का वो शिकार हो जाता है,
इंजरीज भी लगती है, क्योंकि हैंडल साइकिल का पकड़ना नहीं आता है, पैडल देना नहीं आता है, बैलेंस मेंटेन करना नहीं आता है। लेकिन जब यही बच्चा लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तक एक प्रैक्टिस करता है तो ऑटोमेटिकली एरर्स रिड्यूस हो जाते हैं, कम पड़ते हैं, एंड टाइम कम्स कि व्हेन द चाइल्ड गेट्स कंप्लीट मास्टरी हाउ टू लर्न टू राइड द मोटर साइकिल। इसी तरीके से कोई भी स्किल हमें सीखना पड़ता है। हर एक स्किल सीखने के वक्त हम एरर्स करते हैं, बट मोर विल बी द प्रैक्टिस, एरर्स गेट्स मिनिमाइज्ड।